हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। देखिए गाइस, जब मौसम परिवर्तन होता है यानी कि जब सीज़न चेंज होता है तो हमें कई तरह की हेल्थ और स्किन रिलेटेड इश्यूज़ देखने को मिलती हैं और उनमें सबसे ज़्यादा कॉमन है ज़ुकाम, कोल्ड और उसकी वजह से जो है फीवर होता है। इसके अलावा वायरल इन्फेक्शन है, थ्रोट इन्फेक्शन है, ठीक है। कई बार सूजन आती है, इसमें खारिश होती है, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, दर्द होता है और खांसी जो है यानी जो कफ़ है वो तो और भी ज़्यादा भयंकर होता है और खांसते खांसते व्यक्ति का जो है बुरा हाल हो जाता है। फिर गाइस, आप डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, कितनी भी मेडिकेशंस चलें, आपकी कफ सिरप ले लें, वो खांसी बंद ही नहीं होती। तो गाइस, आज का वीडियो इसी पर बेस्ड है कि हम कफ को कैसे ख़त्म कर सकते हैं, कफ से हम कैसे निजात पा सकते हैं और कफ क्यों होता है, क्या कारण है, क्या सावधानियाँ हमें बरतनी चाहिए। और इस वीडियो के एंड में आपको मैं कुछ नेचुरल रेमेडीज़ या कहें होम रेमेडीज़ भी शेयर करूंगी, इससे आपको बहुत हद तक जो है कफ से राहत मिलेगी और इसकी संभावना भी कम होगी कि फ्यूचर में भी आगे कभी होगा। तो चलिए आइए देख लेते हैं कि सबसे पहले वो कारण क्या हैं जिनकी वजह से हमें कफ की जो समस्या देखने को मिलती है। देखिए गाइज, हमारा शरीर पंच तत्वों से निर्मित है, ठीक है। इसमें 5 एलिमेंट्स हैं। हमारी जो बॉडी है हमेशा सूर्योदय यानी जब सनराइज़ होता है और सनसेट तक लेके जो पूरा ड्यूरेशन होता है पूरे दिन का, उसके अकॉर्डिंग ही एक्ट करती है। कहने का मतलब है जो भी आप खाना खाते हैं अपने पेट में, तो हमारे पेट में जठराग्नि होती है, यानी एक नेचुरल फॉर्म में एसिड मौजूद होता है। वो एसिड उसी अकॉर्डिंग काम करेगा जितनी गर्मी होगी, जितनी मौसम के अकॉर्डिंग जो है जठराग्नि काम कर रही है। त्रिदोष जो होते हैं यानी कि वात, पित्त और कफ, जो कि हम सब के शरीर में मौजूद होते हैं, जब ये इम्बैलेंस होते हैं तो उनके कारण जो है हमें कई तरह के फीवर, ये जो कफ जैसी प्रॉब्लम्स हैं, ये भी हमें देखने को मिलती हैं। देखिए, अगर इस पर ध्यान नहीं दिया गया तो ये बहुत ज़्यादा सीवियर भी हो सकती है। लेकिन जब मौसम परिवर्तन होता है उस वक्त ये सबसे ज़्यादा इफेक्ट होता है। इम्बैलेंस कैसे क्रिएट होता है? हम ठंडा पानी लेट सपोज पी रहे हैं तो बहुत ज़्यादा एक्सेस में चिल्ड चीज़ें खाना, ठंडी चीज़ें खाना, फ्रिज से निकली हुई चीज़ें, ठीक है ना। आप रेफ्रिजरेटर से निकले हुए जो भी फूड आइटम कंज्यूम करते हैं उससे गला ख़राब हो सकता है। ज़्यादा तले भुनी चीज़ें खाना, ज़्यादा एक्सेस में ऑयली चीज़ें खाना, और ऐसे में अगर मौसम चेंज हो रहा है तो आपके थ्रोट इन्फेक्शन या पेट में इन्फेक्शन कह सकते हैं, या फिर ज़ुकाम और सर्दी की समस्या की जो है संभावना और बढ़ जाती है। अगर आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम है, ठीक है, इम्यूनिटी आपका जो है लेवल बॉडी का बहुत कम है और वायरल इन्फेक्शन आपको जल्दी कैच कर जाता है, मौसम के अकॉर्डिंग आप जल्दी ढल नहीं पाते, तो इससे यही पता लगता है कि ये चीज़ें आपको कितना अफेक्ट कर सकती हैं। यानी जो आपका लाइफस्टाइल रिलेटेड यानी खान पान संबंधी आदत परिवर्तन हो रहा होता है तो अधिकतर लोग जो है ना ध्यान नहीं देते, और ये ज़्यादातर हमारी जो आबादी है, मैं अगर पूरे विश्व की बात करूँ तो वो इससे प्रभावित है। मसाला टी लिया, ठीक है, मौसम के अनुसार जो है खान पीन संबंधी आदतों में थोड़ा बदलाव करना होता है, वो बदलाव नहीं करते, ठीक है। मसाला चाय पी रहे हैं या मसाले के बिना वाली चाय भी पी रहे हैं, या फिर कई कोल्ड ड्रिंक्स हैं जो बहुत ज़्यादा चिल्ड फॉर्म में कई चीज़ें हम खा रहे होते हैं, ये तो हो ही गई। लोगों को मौसम बदल रहा है चाहे नहीं बदल रहा है उससे मतलब नहीं है, लेकिन वो बहुत चटपटी चीज़ें हैं ना, जैसे पकौड़े हो गए, मसालेदार चीज़ें, जैसे कि अब भेलपुरी की बात करें तो उसमें कई तरह के मसाले, बहुत सारी चीज़ें मिला के, और जो नींबू है वो बड़ा ही कॉमन है ना, ठंडियों में भी लोग नींबू को नहीं छोड़ते। देखिए नींबू गाइस, जब मौसम बदल रहा हो ना, खासकर ठंडी का मौसम जब चल रहा हो, जैसे अभी जनवरी का मंथ है, और ऐसे में क्या होता है, जो ठंडी जो है बिल्कुल अपनी चरम पर है, यानी अपने सैचुरेशन पॉइंट पे है, और ऐसे में अगर आप एक्सेस लेमन यूज़ करते हैं तो वो जो है आपका गला जो है बैठ सकता है, उससे गला पकड़ भी जाता है। कई लोगों का कहने का मतलब उनकी आवाज़ तक नहीं निकलती है, बिल्कुल गला बैठ जाता है उनका, तो ये प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। सावधानियाँ जो अक्सर लोगों को करते हुए देखा है वो है समय पर नहाते नहीं हैं, यानी इर्रेगुलर बेदिंग टाइम, यानी समय पर न नहाना, उसके कारण भी जो है हमको फीवर और कोल्ड जैसी समस्या भी देखने को मिलती है। देखिए, जो हमारे नहाने का जो गलत समय है ना, जैसे रात के आधे घंटे पहले यानी सोने के 15-20 मिनट पहले अगर आप नहाते हैं तो इससे आपको एक और समस्या जो देखने को मिलती है वो ये है कि जो हमारे हृदय रोग की जो प्रॉब्लम है वो बढ़ सकती है। अगर आप पहले ही हार्ट पेशेंट हैं या नहीं भी हैं तो भी आपको इस चीज़ की ध्यान देना चाहिए कि सोने से पहले कभी ना नहाएं। इससे क्या जो है ना, आपका बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज़ हो सकता है। यही आपकी एक गलत आदत आपको कई तरह के रोगों
को झेलने को मजबूर कर सकती है। के लिए जो है क्या सुधार कर सकते हैं हम? देखिए गाइस, अगर आपको ठंडे पानी पीने की आदत है, ठीक है, ठंडे पानी अधिकतर लोग पीते हैं, तो देखिए उसको आप गुनगुने पानी से रिप्लेस कर सकते हैं। गुनगुना पानी कभी आपको नुकसान नहीं करेगा। इनफैक्ट आपकी बॉडी में जो हाइड्रेशन होनी चाहिए, पूरी तरीके से बॉडी में जो नमी रहनी चाहिए, वो हमेशा बरकरार रहेगी, चाहे गर्मी का मौसम हो चाहे सर्दी का। और फिर मौसम यानी जो सीज़न है वो भले ही चेंज हो रहा हो चाहे ना हो, तो भी आपको ये फ़ायदा करेगा। अगर आप ऐसा भी नहीं कर सकते या गला ज़्यादा ख़राब है तो फिर आपको गर्म पानी पीना चाहिए। मैं बताना भूल गई कि पानी जो है ना गाइस, उसकी तो कमी ना होने दें, क्योंकि जब आपके गले में कफ बनती है तो बॉडी से जो है जो पानी होता है वो धीरे धीरे हमारी बॉडी से कफ के ज़रिए निकलना शुरू हो जाता है, और खांसी के टाइम तो और ज़्यादा। तो बॉडी में पानी की कमी ना हो, इसके लिए जो ड्राई कफ है यानी जो सूखी खांसी भी होती है लोगों को, वो भी बहुत परेशान होते हैं इस वजह से। तो पानी की तो कमी कभी नहीं होने देना है शरीर में। या अगर आपके गले में खारिश है, गले में सूजन है, काफ़ी पेन हो रहा है, तो उससे भी आपको काफ़ी रिलीफ प्रदान करेगा। जहाँ तक हो गाइस, अगर आप फीवर या कफ जैसी प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, बार बार खांसी हो रही है ना गाइस, तो कृपा करके आप प्लीज़ इन चीज़ों को अवॉइड कीजिए। जैसे ये सॉल्टी हैं, ज़्यादा स्पाइसी हैं, ज़्यादा मिर्च वाली चीज़ें हैं, ज़्यादा खट्टी चीज़ें हैं, इनको जितना अवॉइड करें उतना बढ़िया है। क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छे से हील हो जाएं, तो इन चीज़ों को ज़रूर अवॉइड करें। तो आप नमक के गरारे कर सकते हैं। देखिए ये बहुत ही कॉमन एडवाइस है लोगों का, बट मैं ये एडवाइस इसलिए दे रही हूँ क्योंकि गाइस अगर ये रेगुलर, और भी जो मैं रेमेडीज़ बताने वाली हूँ उसके अलावा अगर आप रेगुलर रखते हैं, ठीक है, डेली इस्तेमाल करते हैं, तो बहुत हद तक जो है ना गले का दर्द, गले की सूजन, उससे आपको बहुत राहत मिलेगी। में कई तरह के हर्ब्स भी मौजूद होते हैं, ठीक है, जड़ी बूटियाँ भी हैं। इनमें जैसे खड़े मसाले होते हैं, और जैसे लौंग है या फिर कहें दालचीनी, तो आप लौंग या फिर दालचीनी इनमें से किसी एक पर्टिकुलर मसाले को लीजिए और इसका क्या कीजिए, काढ़ा बनाइए, यानी कूट के कहिए या फिर डालकर पानी में आप इसे उबाल कर और फिर इसे इस्तेमाल कीजिए। आपकी खांसी हो, इम्यूनिटी की बात करें, यानी कि जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसको बूस्ट करने में काफ़ी मदद मिलेगी। और जो थ्रोट इन्फेक्शन है, जो बार बार खांसी आती है, उससे भी निजात मिलेगी। या तो आप क्या कर सकते हैं, लौंग को 1-2 लौंग को कूट कर फिर हनी के साथ मिलाकर भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 चम्मच डेली लीजिए खाना खाने के बाद, तो ये बहुत हद तक आपको जो है खांसी से राहत देगा। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, स्टीम लेना यानी कि भाप लेना, ये भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। यूकलिप्टस का जो फ्लावर होता है, आप उसकी या तो पत्तियां ले सकते हैं या तो फूल ले सकते हैं। आप पानी में डालकर उसे उबाल लें और फिर टॉवल से ढककर अच्छे से स्टीम लीजिए। इससे क्या है, जो हमारा नसल पैसेज होता है ना, नाक की जो नली होती है और गले तक का जो हिस्सा है, ये पूरा इतना क्लियर हो जाता है मेरे रास्ते का, इसका नसल पैसेज का। बहुत इससे जो है आपको अगर गले की भी प्रॉब्लम होगी, जो इन्फेक्शन है, उससे भी काफ़ी निजात मिलती है, क्योंकि डायरेक्टली जो है हमारी नसल पैसेज के थ्रू पूरा कनेक्शन होता है गले और नसल पैसेज का। ये था मेरा आज का कंप्लीट वीडियो कि किस तरीके से हम कफ से निजात पा सकते हैं। मेरा वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा गाइज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें विद ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन। इससे क्या होगा, जितनी भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन है मेरे चैनल की आपको सबसे पहले मिलेंगी। गाइज़ आप इस कंटेंट को मेरी ब्लॉगर वेबसाइट पर भी जाकर पढ़ सकते हैं, मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। गाइज़ वहाँ पर आपको सब्सक्राइब करके एक पॉपअप नोटिफिकेशन भी आएगी, तो आप उसे जो है प्रेस कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने से आपको ये होगा कि जितने भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं या फिर जो भी आर्टिकल्स मैं अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। आप मुझे ब्लॉगर पर फॉलो भी कर सकते हैं। सो गाइज़ आज ही जाइए और ब्लॉगर पर मुझे फॉलो कर लें।